है, ये डाउनवर्ड है। ये नी देखिए एक्सटेंडेड है, टाइट है ना, ऐसे खुला हुआ। ये हल्का फोल्डेबल है। तो ये मतलब कि ये पैर हमारा ऊपर शिफ्ट किया, नस को ताना हुआ है पूरा, ठीक। ये ऊपर है, यानी हमारी पेल्विस जो है पोस्टीरियर रोटेट की है इस वे में, और ये इधर रोटेट की है। कौन है? बात करो। यहाँ से सैक्रम शुरू हो जाती है, एसआई ज्वाइंट है। इसी को हमको डाउनवर्ड है, इसको अपवर्ड मारना है। ये अपवर्ड है तो इसको डाउनवर्ड मारना है, थ्रस्ट को। सांस छोड़िए, छोड़ दीजिए। ढीला, सीधा हो जाइए। हाथ बांधे रहिए, सांस छोड़ दीजिए। ब्रीथ आउट, लूज, छोड़ दो। सांस छोड़िए, छोड़ दो। ऐसे है।